نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد جس طرح عورت کے لیے لباس کے سارے احکامات اللہ رب العالمین نے آسمانوں سے نازل فرمائے اسی طرح مرد ایمان والا مسلمان مؤمن مرد اس کے لباس کا مکمل ضابطہ اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کے ذریعے ہمیں بتایا ہے جیسے عورتوں کے اوپر پردہ کرنا فرض ہے اسی طرح مسلمان مومن مردوں کے لیے لباس کے احکامات کو فالو کرنا بھی اتنا ہی فرض ہے ہمارے ہاں عورتوں کے پردے کی بات ہم ضرور کرتے ہیں لیکن مردوں کے لباس کے اوپر کوئی توجہ دینے کو تیار نہیں ہوتا اس لیے آج ہم نے انشاءاللہ یہ کوشش کرنی ہے کہ سمجھیں کہ مومن مرد کا لباس شریعت کے دائرے میں کیا ہے یا بنی آدم قد انزلنا علیکم لباسا یواری سوآتکم وریشا فرمایا اللہ رب العالمین نے تمہارے لیے اے بنی آدم باقاعدہ لباس نازل کیا ہے تمہارے لیے لباس کے احکامات کو نازل کیا ہے اور وہ لباس جو تمہارا ستر ڈھانپ دے تمہارے بدن کو زینت دے جو تمہارا ستر ڈھانپ دے تمہارے بدن کو زینت دے ولباس التقوی ذالک خیر اور جو تقوی کا لباس ہے اللہ کا خوف اللہ کا ڈر وہ سب سے بہتر ہے ذالک من آیات اللہ یہ اللہ کی نشانیاں ہیں لعلکم تذکرون تاکہ تم نصیحت پکڑو تو میرے محترم بھائیوں بہنوں مردوں کا لباس لڑکوں کا لباس اس کی بھی پوری شرعی حکمت عملی ہے اور اللہ رب العالمین نے اس کے بارے میں اپنے نبی کے ذریعے سے صلی اللہ علیہ وسلم مکمل احکامات ہم تک پہنچائے ہیں اب ایک بات تو ذہن میں رہنی چاہیے کہ اسلام نے مرد کے لباس کے لیے احکامات اصول و ضوابط ہمیں بیان کیے ہیں کوئی بندہ یہ کہے کہ عربی جبہ پہننا یہ اسلامی لباس ہے شلوار قمیض نہیں ہے کوئی کہے شلوار قمیض ہی اسلامی لباس ہے جبہ نہیں ہے کوئی کہے پینٹ شرٹ یہ پہننا چاہیے کوئی کہے ٹراؤزر ٹی شرٹ پہننا چاہیے مختلف لباس ہے نا بھائی بات یہ ہے اسلام نے نہ جبے کا ذکر کیا
ना कमीज का जिक्र किया, ना शलवार का जिक्र किया, ना ट्राउजर टी शर्ट का जिक्र किया, यानी कोई ऐसे वाजे मुआमलात बयान नहीं किए, बल्कि उसूल बयान किया। उसूल क्या बयान फरमाया? इस्लाम ने उसूल ये बयान किया कि मर्द का लिबास सातिर होना चाहिए। सातिर लिबास किसे कहते हैं? खुला, खुला लिबास होना चाहिए, जिस्म को ढांपने वाला, सतर को ढांपने वाला होता है ना सातिर, सतर को ढांपने वाला, सतर को ढांपने वाला लिबास मोमिन मर्द का होना चाहिए। ये पहला जाब्ता है। और उसमें फिर आगे क्या शरायत है? मर्द के लिए रेशम हराम, मर्द के लिए ना पूरा रेशमी लिबास जायज है, ना पूरा रेशमी लिबास जायज है, ना ही मिक्स रेशमी लिबास उसे पहनना चाहिए। वो पहनेगा रेशम के अलावा जो तरीके हैं, सूती लिबास पहन ले, पोलिस्टर है, जो आजकल तो बड़ी चीजें इसमें आ गई। तो रेशम मर्द के लिए अल्लाह ताला ने हराम करार दी। हां, बास सहाबा जिन लोगों को खारिश का मसला था और वो वूल वाला या ऊन वाला लिबास, उससे उनकी खारिश बढ़ जाती, उनको बीमारी के उजर की वजह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रेशमी लिबास पहनने की इजाजत दी थी। अच्छा, वो तो मजबूरी में हो गया ना, वो है मजबूरी में। उमूमी तौर पर मर्द, मुसलमान मर्द के लिए रेशमी लिबास हराम है। मुसलमान मर्द के लिए किसी किस्म का सोने का जेवर इस्तेमाल करना हराम है। हां, अगर किसी के दांत टूट गए, पिछले दौर में सोने का दांत लग जाता था, क्योंकि ये ऐसी धात है जो खराब नहीं होती, जंग नहीं पड़ता इसे। एक सहाबी थे, किसी जंग के अंदर उनका नाक कट गया, तलवार लगी, नाक कट गया, उन्होंने चांदी का नाक लगवा लिया ताकि ये चीज कवर हो जाए, तो उसके अंदर बू पड़ गई। चांदी भी, सिल्वर जो है, ये भी ऐसी धात है जिसमें बू पड़ जाती है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस सहाबी से कहा कि आप सोने का नाक लगवा लो, क्योंकि ये खराब नहीं होगा। सोना ऐसी धात है जो पानी में रहे उसे कुछ नहीं होता। तो सोना जेवर के तौर पर पहनना हराम। अगर कहीं कोई दांत लगाना पड़ जाए या कोई ऐसा इशू हो तो वो फिर मर्द के लिए जायज है, उसमें कोई ममानियत नहीं है। तो मोमिन का लिबास सातिर हो, खुला हो, मोमिन का लिबास मर्द का सातिर खुला लिबास होना चाहिए, उसमें रेशम शामिल ना हो। रेशमी लिबास हराम है। हमारे यहां जो प्योर बोस्की है ना, 100% प्योर बोस्की, बोस्की के अंदर भी रेशम है अगर हो वो प्योर, तो इसलिए ऐसी चीजों से बचना चाहिए। क्या जरूरत है? ऊन, सूत और ये जो पोलिस्टर वगैरह आजकल चलता है, ये उमूमी है, ये आप इस्तेमाल कर सकते हैं। वूल इस्तेमाल कर सकते हैं, कॉटन इस्तेमाल कर सकते हैं। आगे कॉटन की अभी बहुत सारी किस्में आ गई हैं, जिसमें आम कॉटन है, लट्ठा है, खद्दर है, ये सारे जायज लिबास हैं, ये मोमिन इस्तेमाल कर। इनमें फिर क्या उसूल हैं? इनमें एक उसूल ये है कि मोमिन मर्द का लिबास ऐसा होना चाहिए जो कुफार के साथ मुशाबहत ना रखे। ऐसा लिबास हमारे लिए पहनना जायज नहीं है जो काफिर पहनते हैं, जैसे जुब्बे पॉप पहनता है, जैसा लिबास कोई हिंदुओं के पंडित पहनते हैं, या उनका कोई मजहबी लिबास है, ऐसा लिबास भी पहनना हमारे लिए जायज नहीं है। देखिए, उसूल हैं, इन उसूलों के तहत आपका लिबास आएगा। इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमान मर्द के लिए केसरी रंग, ये हल्दी होती है ना, हल्दी का कलर, माल्टा रंग, तकरीबन गाढ़ा पीला रंग, ये मर्द, मुसलमान मर्द के पहनने के लिए हराम करार दिया। ये रंग मुसलमान मर्द नहीं पहनेगा। आपने हिंदुओं के ये पंडित या आजकल ये जो आरएसएस ये जो निकालते हैं, उनके देखा है, उन्होंने मफलर लिए होते हैं या लिबास पहना होता है माल्टे से रंग का, ये लिबास मुसलमान मर्द नहीं पहनेगा। इसी तरह बिल्कुल ऐसा लिबास जो खवातीन के साथ मुशाबत रखता हो। आपने देखा है अभी मुसलमान मर्दों के लिए ये जो डिजाइनर क्लॉथ आए हैं, शलवार कमीज है, लेकिन उस पर औरतों की तरह कढ़ाइयां हुई हुई हैं, औरतों की तरह गले बने हुए हैं, औरतों की तरह अजीबोगरीब किस्म के, मेरे भाइयों, वो उसमें वो लक्षण उन्होंने किए हुए हैं। औरत के साथ मुसलमान मर्द का लिबास मुशाबहत वाला नहीं होना चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की लानत हो उस मर्द पर जो औरत की मुशाबहत इख्तियार करे, और अल्लाह की लानत हो उस औरत पर जो मर्दों की मुशाबत इख्तियार करे। देखें, मर्दों को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने लिबास के तकाजे बयान किए, ये जो मैं आपके सामने बयान कर रहा हूं, खुला हो, कुफार के साथ मुशाबत ना हो,
माल्टा रंग, केसरी रंग, ये पीला किस्म का लिबास मुसलमान मर्द नहीं पहनेगा। औरतों की तरह का लिबास, डिजाइन, कट उसका ना हो। इसी तरह मुकम्मल सुर्ख रंग, जैसे कि उरुसी जोड़ा होता है, वो नहीं पहनना। हाँ, प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी चद्दर का इस्तेमाल किया है जिसमें सुर्ख धारियां थी, यानी रंग कोई और था लेकिन सुर्ख लाइनें बनी हुई थी, ऐसा पहना जा सकता है, इसमें कोई हर्ज नहीं। तो ये कुछ उसूल हैं जो उसूल शरीयत इस्लामिया ने बयान किए हमारे लिबास के। इसी तरह मर्द के लिबास में एक बुनियादी चीज जो बयान हुई है वो क्या है? देखें, औरत के लिए अहकामात हैं कि औरत जो गिट्टा होता है ना, टखना, आपका जो टखना है, टखने से एक हाथ लंबा उसका लिबास होना चाहिए। वो उसका जुब्बा है, वो उसकी शलवार है, उसका बुरका है, क्या है, वो एक हाथ लंबा हो ताकि वो जमीन तक कवर करे, उसके पांव भी नंगे ना हो। और मर्द के लिए क्या है? मर्द के लिए है कि कम अज कम उसका लिबास, उसका जुब्बा, उसकी शलवार, उसका ट्राउजर, जो भी उसने पहना हुआ है, वो कम अज कम गिट्टे से, टखने से ऊपर हो। कम अज कम कहां से ऊपर हो जी? टखने से ऊपर हो। और उसका जो सबसे बेहतरीन और अफजल जगह है वो है आधी पिंडली। यानी हमारे लिए इस्लाम ने ये रखा कि टखने से लेकर आधी पिंडली तक मर्द, मुसलमान मर्द जहां तक जी चाहे अपने कपड़े को रख सकता है, लेकिन टखने से नीचे जो होगा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फइन्नहा अल-मखीला, यही तकब्बुर है। जो शख्स अपने कपड़े को टखने से नीचे लटकाता है, यही तो तकब्बुर है, और यह हिस्सा उसका आग में चलेगा। एक दफा इब्ने उमर, अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो, उन्होंने तयबंद बांधा हुआ था। उस वक्त दौरे नबवी के अंदर पायजामा, ये जो पजामा हम पहनते हैं ना, ये शलवार पहनते हैं, इस किस्म का लिबास कम इस्तेमाल होता था। धोती, लुंगी और तयबंद वगैरह ज्यादा इस्तेमाल होता था। अभी भी 20-30 साल पहले हमारे इलाकों में भी ज्यादा धोती तयबंद ही चलता था, अभी भी कई लोग पहनते हैं। तो क्या है कि उन्होंने जो तयबंद पहना हुआ था वो नीचे था टखने से। सही मुस्लिम में हदीस है, किताबुल लिबास। अच्छा, एक मजे की बात है, मुहद्दिसीन ने दाढ़ी पर, कपड़ों पर, टखने से ऊपर कपड़ा करने पर, बालों के स्टाइल पर जितने बाब कायम किए हैं ना, उनके लिए अलग बाब बनाया इन्हें, किताबुल लिबास, लिबास के अंदर इन सारी चीजों को शामिल किया। ये कपड़ा जो हम पहनते हैं ये भी लिबास में, जो हमारा हेयर कट है ये भी लिबास में, जो हमारे चेहरे की दाढ़ी है ये भी लिबास में शामिल है। यानी मर्द के बुनियादी लिबास में ये चीजें शामिल हैं। उस वक्त तक आपका शरी लिबास पूरा हो ही नहीं सकता जब तक आप ये सारी चीजें मुहम्मदी तरीके पर ना कर लें। देखिए, हम मुहम्मदी हैं ना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ने वाले हैं। जब आपने कलमा पढ़ लिया तो मेरे भाइयों, उसमें क्या इकरार किया है हमने? ला इलाहा इल्लल्लाह, या अल्लाह तेरे अलावा कोई इबादत के लायक नहीं। गैर मशरूत हमने अल्लाह को अपना माबूद माना, अल्लाह का हुक्म माना, और मुहम्मद रसूलुल्लाह, या अल्लाह तेरे नबी मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम तेरे सच्चे रसूल हैं। जब रसूल मान लिया तो नमूना भी वही होंगे, जब रसूल मान लिया तो नमूना भी वही होंगे, और फिर अल्लाह के नबी की इताअत गैर मशरूत है, कोई शर्त, कोई मजबूरी, कोई मेरी तेरी बात नहीं। जब कलमा पढ़ लिया तो फिर गैर मशरूत बात, जो बात रसूलुल्लाह ने किया वो माननी है, वो अच्छी लगे, पसंद आए या ना पसंद आए। कई दफा हमें कोई चीज अच्छी नहीं लगती लेकिन होती वो अच्छी है हमारे लिए। तो इसलिए मेरे भाइयों, क्या फरमाया कि कपड़ा मर्द का टखने गिट्टे से ऊपर होगा। कोई भी कपड़ा पहने, कोई भी वो चीज पहन रहा है जो मैंने उसूल बयान किया उनके तहत हो, तो वो टखने से ऊपर होना चाहिए। इब्ने उमर रजी अल्लाह ताला अनु कहते हैं कि मैं गली में था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मेरा आमना सामना हुआ, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे फरमाया, अब्दुल्ला अपने कपड़े को ऊपर करो। तो उन्होंने अपना कपड़ा जो तैबन था वो थोड़ा सा ऊपर कर लिया, फरमाया अब्दुल्ला और ऊपर करो, उन्होंने और ऊपर कर लिया। कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीसरी बार फिर हुक्म दिया, अब्दुल्ला और ऊपर करो। कहा जी मैंने और ऊपर कर लिया। अब रावी पूछता है, मुझे यह बताएं कि आखिरी बार आपने कितना ऊंचा किया था? कहते हैं आधी पिंडली तक। आधी पिंडली तक रखना अफजल है, गिट्टे से ऊपर, टखने से ऊपर रखना
ये कम अज कम रिक्वायरमेंट है इस्लाम की, कम अज कम इतना रखना है आपने। और जो इससे इसके नीचे होगा वो तकब्बुर है, वो जगह आग में है, इससे बचना चाहिए, ये कबीरा गुनाह है। हर वो गुनाह, हर वो नाफरमानी जिसमें आग की वईद हो, जिसमें आग की वईद हो, वो कबीरा गुनाह होता है। ये उसूल याद रख लें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला उस बंदे से ना कलाम करेगा कयामत के दिन, ना उसको पाक करेगा, ना उसको जन्नत में दाखिल किया जाएगा, वो शख्स जो अपना कपड़ा टखने से नीचे रखता है। बिल्कुल ये कहा, आज भी जो बड़े बड़े बादशाह, बड़े बड़े करोफर वाले आप देखें, जितने भी उनके बड़े बड़े लंबे पीछे पकड़ने वाले कितने लोग होते हैं उनके जुबों को, ऐसे जनाब जा रहे हैं, वो कहते हैं हमारा जाहो जलाल है। अल्लाह ताला ने मुसलमान को आजिज बनाया। आजिजी क्या है? तेरा कपड़ा टखने से ऊपर हो। आजकल उल्टी गंगा है, औरतों के लिबास आधी पिंडलियां नंगी और मर्द जनाब उनके उनकी शलवारें जूतों के ऊपर रुबड़ रही हैं। हमने ये आहद किया हुआ है कि हमने हर वो काम करना है जो अल्लाह के नबी की नाफरमानी वाला हो। मेरे भाइयों, हालांकि ये वो काम होते हैं जिनमें अल्लाह की लानतें बरसती हैं। तो आज से सब लोग ये कोशिश करें कि जितने भी हम मर्द हैं, आप मेरे भाइयों ऑफिस में हैं, आप जहां भी हैं, आप अपना कपड़ा ऊपर रखें टखने से। आपको कोई मना नहीं करेगा, कोई आपको गोली नहीं मार देगा। आपका अपना ड्रेस कोड है जो शरीयत ने सिखाया। मैं खुद इंग्लैंड यूनिवर्सिटी में पढ़ता था, मुझे अभी याद है, हम वहां पर अपना लिबास पहन के जाते, टखने से ऊपर रखते थे। कई दफा हमें वहां पर एतराजात का और चीजों का और लोगों के सवालात का सामना करना पड़ता, हम उन्हें बताते कि यह हमारा ड्रेस कोड है। अब देखो हिंदुस्तान में हिजाब पर पाबंदी लगा हुआ, तो मेरे बाप का राज है, या फिर हिंदुस्तान को सेकुलर स्टेट खत्म करो, उसे हिंदू स्टेट डिक्लेयर करो, ताकि मुसलमानों को भी पता चले कि हमने यहां पर क्या आगे लाया अमल इख्तियार करना है। देखें सिख, सिख कम्युनिटी 1.5 करोड़ के करीब है इंडिया के अंदर, सिर्फ 1.5 करोड़, 2 करोड़ होंगे। सिखों ने कड़ा भी रखा पहना है, कृपान वो छुरा सा भी रखते हैं अपने पास, पगड़ भी पहनते हैं, कोई रोकता है उन्हें? वो फौज में जाए, वो पुलिस में जाए, वो यूनिवर्सिटी में जाए, वो स्कूल कॉलेज के अंदर जाए, कोई नहीं उन्हें रोकता। मुसलमानों की औरतें अगर हिजाब करके जाएं तो इन्हें तकलीफ होती है, असल तकलीफ इन्हें इस्लाम से है, असल तकलीफ इन्हें अल्लाह के दीन से है सच्चे से। और ये बात याद रख लें मेरे भाइयों, अल्लाह ताला ने भी कुरान में नाजिल फरमा दिया, फरमाया ये वो लोग हैं, ये वो लोग हैं कि जो लोग अल्लाह के नूर को, अल्लाह के नूर को अपनी फूंकों, अपने प्रोपोगंडे से बुझाना चाहते हैं। वल्लाहु मुतिम्मु नूरिही, अल्लाह ताला अपने नूर को पूरा करके रखेगा, चाहे इन्हें बुराई क्यों ना लगे, चाहे ये जितना ही नापसंद क्यों ना करें। तो इसलिए हमारा एक ड्रेस कोड है, इस ड्रेस कोड के ऊपर हमें फख्र होना चाहिए। यह क्या तरीकाकार हुआ, कहता है जैसा देश वैसा भेस। नहीं भाई, जो भी देश हो हमारा भेस वही होगा जो अल्लाह ने सिखाया। तकाजे तो पूरे करो ना। हम ये नहीं कहते तेरे लिए ट्राउजर टी शर्ट पहनना हराम है। हां, तेरे लिए ट्राउजर टी शर्ट पहनना उस वक्त हराम है जब तेरा सतर नंगा हो, जब तू टाइट लिबास पहने, जब तेरे फिगर्स नुमाया हो, जब तू सजदे में जाए तो पीछे से तू नंगा हो रहा हो, हराम है। चाहे वो शलवार कमीज हो, चाहे वो ट्राउजर टी शर्ट हो, चाहे वो जीन्स हो। अगर किसी ने ट्राउजर टी शर्ट भी पहना है तो वो खुला हो, टखने से ऊपर हो, सातिर हो, तो कोई हर्ज नहीं। उसूल है ना इस्लाम ने बताया, तो उस उसूल को तो कम से कम हमें फॉलो करना चाहिए। तो मोमिन मर्द के लिबास में ये बुनियादी चीज है जो हमने समझनी है कि वो कुफार से मुशाबत ना रखता हो, कुफार से मुशाबत ना रखता हो, साफ सुथरा हो, लिबास उसका टखने से ऊपर हो। अब देखें कि ये पजामा शलवार हम पहनते हैं, तहबंद है, शलवार जो है ये तहबंद से ज्यादा सतर को ढांपने वाली है। जब लोग तहबंद पहनते थे ना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज की हालत में या खुतबा सुनते हुए गोट मारकर बैठने से मना फरमाया। एक तो गोट हम कहते हैं ना चौकड़ी मारना जिन्हों, ये इससे मुराद नहीं है, ये अलग चीज है। वो गोट पता क्या होती थी, वो ये होती थी कि कोई बंदा अपनी पुश्त पर बैठता है और अपनी दोनों टांगों को उठा लेता है। वो जैसे कई लोगों को आपने देखा होगा, वो चादर लपेट के बैठे होते हैं और इस तरह दोनों टांगे, इसको गोट मारना कहते हैं। इससे क्या होता है, जब आपने धोती तहमद पहना हो तो उसे सतर नंगा होने का खदशा है, इससे मना फरमाया।
इससे मना फरमाया। लेकिन अब क्योंकि शलवार कमीज है, इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु की एक रिवायत है, वो मैं एक पढ़ रहा था लिबास के अहकामात के अंदर, इमाम नववी रहिमहुल्लाह ने शरा मुस्लिम के अंदर नकल की, कहते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी जिंदगी पजामा शलवार नहीं पहना, आप अलैहिस्सलाम ने कमीज पहनी है। अच्छा, कमीज अरबी में भी लफज है और उर्दू में भी है। देखें हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम, कितने पुराना वक्त है, उस वक्त भी उन्होंने कमीज पहना हुआ था, जिसको वो उसने पीछे से पकड़ा वो फट गया, ठीक है जी। कमीज पहनी, नीचे क्या पहना, तहबंद। इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो कपड़ों वाला लिबास भी पहना, यानी नीचे तहबंद और ऊपर भी चादर लपेट ली। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक कपड़े का लिबास भी पहना, यानी ऐसा दौर भी सहाबा पर रहा है कि सिर्फ एक लंबा कपड़ा होता, उसको ऐसे तरीके से लपेटा जाता कि वो पहले एक दो बल उसको डाल लिए जाते एज ए तहबंद, और फिर पीछे से निकालकर यहां गिरा लगा ली जाती, वो कंधों को ढांप लेता था। यह भी लिबास पहना, कुछ मौजूद नहीं था, इतनी मेरे भाइयों अवेलेबिलिटी नहीं थी, चीजों की दस्तियाबी नहीं थी। अब हमारे पास हमारी वार्डरोब्स के अंदर मेरे भाइयों बीसियों कपड़े लटके हुए हैं, क्या क्या उनके रंग हैं, क्या क्या उनके निजाम हैं, लेकिन फिर भी हम अगर उन्हें सुन्नत के मुताबिक ढाल ना सकें तो फिर मुजरिम तो हम ही होंगे ना, कलमा पढ़ के दुनिया को दिखाने के लिए। दुनिया तो तुझे भाई, तू दुनिया जैसा बनेगा तब भी गाली देगी, तू दीन पर चलेगा तब भी लोग गाली देंगे, तो तू अगर गाली ही खानी है तो कम अज कम अल्लाह की इताअत तो कर, इस्लाम पर तो चल, दीन के बारे में अपोलोजेटिक ना हो, दीन के बारे में माजरत खाना रवैया इख्तियार ना करें। हमारा ड्रेस कोड दुनिया का बेहतरीन ड्रेस कोड है। मुझे अभी याद है 2002-03 की बात है, हम बर्तानिया में स्टॉल लगाते थे गैर मुस्लिमों को मुसलमान करने के लिए। सऊदीया से मेरे भाइयों इंग्लिश के अंदर कुरान आते, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बायोग्राफी सीरत की किताबें आती, हम स्टॉल लगाते थे वहां, गोरे भी आ रहे हैं, गोरियां भी आ रहे हैं, गैर मुस्लिम भी आ रहे हैं, उन्हें कुरान देना, उन्हें समझाना, उन्हें तौहीद की दावत देना, ला इलाहा इल्लल्लाह की दावत देना, बहुत बड़ा अमल है ये। तो मेरे भाइयों वहां पर बाज न्यू मुस्लिम खवातीन आई जो कि अंग्रेज औरतें थी, उन्होंने कहा जी हमें ये किताबें चाहिए, वो फ्री डिस्ट्रीब्यूशन होती थी, हमने अल्हम्दुलिल्लाह वो उन्हें किताबें दी। और उस औरत से मैंने सवाल किए, सड़क मेन रोड के ऊपर वहां पर स्टॉल्स लगते हैं, तो मैंने कहा ये तुमने जो पर्दा किया हुआ है, पहले तुम जाहिर गैर मुस्लिमों का जो लिबास होता है आप सबको पता है, अब क्या महसूस करती हो? वल्ला उस औरत का जुमला आज तक मेरे कानों के अंदर है, उस बहन का, अल्लाह उसे जजाय खैर दे। मेरे भाइयों उस औरत ने कहा ये पर्दा जब से मैंने शुरू किया है ये मेरे लिए फोर्ट्रेस है, किला है, ये मेरे लिए किला है, किले के अंदर बंदा महफूज होता है। उन्हें फख्र है इस्लाम के लिबास पर, उन्हें फख्र है इस्लाम के लिबास पर। और हम मुसलमानों के मुल्क में पैदा होकर इस्लाम का लिबास इख्तियार करते हुए झिझकते हैं, लोग क्या कहेंगे, मुआशरा क्या कहेगा, कारोबार वाले क्या कहेंगे, मेरे साथ रहने वाले क्या कहेंगे, मैं बाहर जाऊंगा तो लोग क्या बात करेंगे। नहीं मेरे भाइयों, हमने मलामत की परवाह नहीं करनी, हमने अल्लाह की बात माननी है। आप इसलिए अपना ड्रेस कोड मुसलमानों वाला बनाएं, इस्लाम वाला बनाएं। इसी तरह मेरे मोहतरम भाइयों, औरतों की मुशाबत वाला लिबास नहीं पहनना, औरतों की मुशाबत वाला लिबास नहीं पहनना। इसी तरह जो हमारा हेयर स्टाइल है, बालों का स्टाइल, ये भी सुन्नत ने सिखाया, ये नहीं कि इसमें हमें बेमुहारा छोड़ दिया गया। आपने देखा हमारे यहां स्टाइल अजीबोगरीब किस्म का, मेरे भाइयों लोगों के स्टाइल है, यहां से बिल्कुल साफ, ऊपर जनाब डिजाइन बने हुए हैं, पता नहीं किन किन जानवरों की तस्वीरें बनी हुई हैं, किसी ने यहां से चीर निकाला हुआ। मैं तो भाई सबसे कहता हूं, अपने बच्चों से भी कहता हूं, दूसरों से भी कहता हूं, अपनी मांग को दरमियान से निकालो। अगर तू मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानने वाला है, अपनी मांग दरमियान से निकाल, चंगी लगती है या मंदी लगती है, इसका तू ठेकेदार नहीं है, ठेकेदार नहीं है, तू सिर्फ अल्लाह के नबी का हुक्म मानने का पाबंद है। अल्लाह के नबी सल्लम ने चीर कहां से निकाला, दरमियान से, मांग दरमियान से निकालो, चाहे मर्द है चाहे औरत है, यही दीन है। अपने बालों को बराबर कटवाओ, या अपने बाल कानों जितने लंबे रखो या कंधे तक आ जाएं, यानी हमारे बालों का जो स्टाइल है यह भी सुन्नत के मुताबिक होना चाहिए। यह जनाब फलां कट और प्याला कट और पता नहीं क्या क्या, इन चीजों से बचे, ये चीजें सही नहीं है, ये सुन्नत की मुखालिफत में आ जाती हैं। इसी तरह मेरे मोहतरम भाइयों, दाढ़ी, ये जो दाढ़ी है ना, ये भी लिबास में शामिल है। किताबुल लिबास सही मुस्लिम, किताबुल लिबास सही बुखारी, दाढ़ी के सारे अहकामात लिबास के अंदर आए हैं। दाढ़ी
बाकायदा मुसलमान मर्द के लिबास की बुनियादी जरूरत है, और इसमें कोई माजरत खाना रवैया। मैं मुझे अभी याद है कि मैं एक दफा किसी जगह से गुजर रहा था तो मेरे भाइयों हमारी कुछ गैर मुस्लिमों के साथ इस दाढ़ी के ऊपर, ये 2002 की बात है, वो उस वक्त 9/11 का इन पर भूत सवार था जालिमों पर, तो हमारी दाढ़ियां थी, उन्होंने जनाब हम पर आवाजें कसी, ये वो मेन रोड थी, तो हमने रुक कर उन्हें कोशिश की कि इन्हें दावत दी जाए, ये बेचारे गुमराह घर हैं, इन्हें पता नहीं है, नौजवान है, यूथ है, इन्हें हम दावत दें। तो वो कहता है कि देखो जी तुम्हारी दाढ़ियां, तुम ये हो, तुम दहशतगर्द हो, ये तुम्हारे चेहरे दहशतगर्दी वाले हैं। मेरे भाई कुदरती बात है कि सामने उनका बहुत बड़ा गिरजा घर था, चर्च कहते हैं ना जिसे, इधर भी चर्च है लेकिन अभी लाहौर इस्लामाबाद या बड़े शहरों में आप चर्च देखें ना तो उसके ऊपर उन्होंने माज अल्लाह हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की एक तस्वीर लगाई होती है या एक बुत बना के लगाया होता है जिसमें ईसा अलैहिस्सलाम को उन्होंने एक तैबंद पहनाया हुआ है और ऊपर से कोई चीज उन्होंने नहीं पहनी हुई, जैसे तैबंद पहना हुआ है, कमीज नहीं पहनी हुई, और ईसा अलैहिस्सलाम के लंबे बाल हैं और लंबी दाढ़ी है, लंबी दाढ़ी है। अब मैंने मेरे जहन में अल्लाह ने डाला, मैंने कहा वो कौन है, कहते जीसस क्राइस्ट, ये ईसा अलैहिस्सलाम है। मैंने कहा मुझे यह बता तेरा चेहरा ईसा अलैहिस्सलाम के जैसा है या मेरा, चुप, ईसा अलैहिस्सलाम का चेहरा तो दाढ़ी वाला था, तेरा जनाब आलू की तरह शेव किया हुआ। मेरे भाइयों बुरा नहीं मनाना, मैं सही बात आपको बताऊं, सही बात बताऊं, मेडिकली, मैं खुद डॉक्टर हूं, मेडिकली जो शख्स अपनी शेव करता है ना, यहां पर ऐसे ऐसी वेन्स, ऐसी नर्व्स हैं, जब आप इनको बार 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 रगड़ते हैं आप बहुत सारी इम्यूनिटी फैक्टर्स यानी आपके अंदर कुव्वत मुदाफ़त की कमी हो जाती है, और कितनी ही ऐसी बीमारियां हैं, लंग्स की बीमारियां, फेफड़ों की बीमारियां, हार्ट की डिजीज़ हैं इसी तरह, और मेरे भाइयों गले का कैंसर है, ये दाढ़ी वाले लोगों में बगैर दाढ़ी वाले लोगों की निस्बत 90% कम है, जाओ मेडिकल साइंस भी ये कहती है। और इसके ऊपर पूरे पूरे मेरे भाइयों थीसिस मौजूद हैं। अल्लाह अकबर, सारे नबियों की दाढ़ी थी, सारे नबियों की दाढ़ी थी। अच्छा मैं आप सबसे एक सवाल करता हूं, औरतों के चेहरे पर दाढ़ी होती है? औरतों के चेहरे पर दाढ़ी नहीं, उसे क्या कहते हैं? औरत। जिस औरत के यहां बाल आ जाएं हम उसे कहते हैं हिर्सटिज्म, कि इसे हार्मोनल इनबैलेंस है, इसके हार्मोन खराब हो गए हैं, इलाज करवाओ। हम खुद इलाज करते हैं उनका, इलाज करवाओ, दवाई खाओ, तुम्हारे हार्मोन ठीक नहीं है। जब उनके हार्मोन में टेस्टोस्टेरोन एक हार्मोन होता है जो कि मेल हार्मोन है, मर्दाना हार्मोन है, अगर किसी औरत के अंदर टेस्टोस्टेरोन लेवल बढ़ जाए उसके बाल आना शुरू हो जाएंगे। क्या क्या कहा जाएगा? इसे हिर्सटिज्म हो गया है, इसके अंदर मर्दाना हार्मोन बढ़ गए हैं जिस वजह से इसके चेहरे पर, मूंछों पर बाल आना शुरू हो गए हैं। अब जब उसको दवाई दी जाएगी, इलाज किया जाएगा, उसके वो हार्मोन बराबर हो जाएंगे तो आहिस्ता आहिस्ता उसके बाल झड़ जाएंगे। औरत के चेहरे पर बाल मतलूब नहीं, औरत इलाज करवाती है, मेरे बाल खत्म हो जाए लेजर ट्रीटमेंट करवाती है, थ्रेडिंग करती है, वैक्स करती है, करती है ना जनानियां, हर घर का मुसीबत बनी हुई है ये चिकन, जब तक हम चिकन नहीं ना छोड़ेंगे, ये वलैती चिकन, जब तक हम बेकरियां नहीं छोड़ेंगे, जब तक ये जंक फास्ट फूड हम नहीं छोड़ेंगे, उस वक्त तक हार्मोन ठीक नहीं हो सकते। देसी खाने पर आ जाओ, देसी खानों पर आओ, तुम्हारे हार्मोन बिल्कुल नॉर्मल रहेंगे। तो बात करने का मकसद है, मर्द के चेहरे पर अल्लाह सुबहानहू व तआला ने दाढ़ी दी, औरत के चेहरे पर दाढ़ी नहीं दी। मर्द अपनी दाढ़ी रखे, सारे नबियों की दाढ़ी थी, आखिरी पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की घनी बड़ी दाढ़ी थी, सारे सहाबा की दाढ़ियां थी, सारे अहले बैत की दाढ़ियां थी। कोई दाढ़ी के बगैर दिखा दे, मुझे एक बंदा दिखाए। यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में इमाम कुर्तुबी लिखते हैं, कहते हैं यूसुफ अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बड़ा ही खूबसूरत बनाया, बड़ा खूबसूरत चेहरा अता किया, लेकिन जब उनके चेहरा मुबारक पर दाढ़ी आई तो वो पहले से ज्यादा हसीन हो गए। मेरे भाइयों ये हमारा ड्रेस कोड है, इसमें बिल्कुल डरने वाली माजरत खाना रवैये इख्तियार करने वाली बात नहीं है। मैंने पिछले दरस में भी ये कहा था कि फैसलाबाद मेरा जाना हुआ, चश्मा 4 जो हमारा एटमी प्लांट बना है ना, उसके अंदर जो उसका हेड है इस वक्त माशाल्लाह उसकी मुकम्मल दाढ़ी है, और वो कहता है 90 के करीब साइंसदान हैं जिनमें 60 से ऊपर वो हैं जो मुकम्मल रेश वाले हैं, बारेश हैं, दाढ़ी वाले हैं, और सारे PhD डॉक्टर्स हैं केमिस्ट्रीज के अंदर, सारे अपनी फील्ड के अंदर PhD किए हुए हैं।
तो ये कहना कि जी दाढ़ी वाला उजड होता है, गंवार होता है, अनपढ़ होता है, पुरानी बात है, रिजिड है, ओल्ड फैशन है, ना भाई, हमारा फैशन 1440 साल पहले अल्लाह ने नाजल कर दिया था इस्लाम की शक्ल में, ये कयामत तक अब फैशन यही चलना है। फैशन से मुराद ये लिबास ही है ना, अब इस्लाम का फैशन चलना है, इस्लाम का निजाम चलना है, इस्लाम का ड्रेस कोड चलना है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वाफुल लुहा, अपनी दाढ़ियों को माफ कर दे, अपनी मूछों को पस्त कर, इनको काटा कर, अपने चेहरे पर दाढ़ी सजा। हमारे यहां पता क्या कहते हैं, और जो तू बुढ़े होवांगे ना रख लवांगे, तुझे ये गारंटी है कि तूने बूढ़ा होना है। हमारे पास परसों का केस है, 32 साल की उम्र का नौजवान, मुझे फोन आया कहते हार्ट अटैक हुआ, मर गया, बिल्कुल सेहतमंद, माल वाला, पैसे वाला, कोई डिप्रेशन नहीं, कोई स्ट्रेस एंग्जाइटी नहीं, मर गया। बुढ़े होंगे तो रख लांगे, तुझे मौका नहीं कभी मिलेगा। याद रख लें, जो सांस आपकी चल रही है उसे गनीमत समझें, अल्लाह की फरमाबरदारी में गुजारें। मट्टी में तो जाना है, मट्टी में तो जाना है, वक्त तो नहीं मिलेगा। कितना ही अच्छा हो कि जब फरिश्ता मुनकर नकीर हमें उठाए तो हमारे चेहरे पर सुन्नत नबवी हो, वो भी देखकर कम अज कम हया करेगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। इसी तरह मेरे भाइयों, टोपी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पहनी गई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पसंद फरमाया। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चादर इस्तेमाल करते थे, चादर को इस्तेमाल कर लें। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमामा पहनते थे, पगड़ी, पगड़ी पहनी जा सकती है, इसमें च्वाइस है आपके पास, आप टोपी पहन लें, आप चादर पहन लें, आप पगड़ी पहन लें, कोई हर्ज नहीं, लेकिन इनमें से कोई ना कोई शियार जरूर इस्तेमाल करना चाहिए। ये बाज लोगों को मैंने देखा है कि वो बिल्कुल टोपी इस्तेमाल ही नहीं करते, बिल्कुल चादर कपड़ा इस्तेमाल ही नहीं करते, ये गलत अमल है। एक होता है किसी चीज का जवाज, ठीक है टोपी के बगैर नमाज हो जाती है, इसमें कोई इख्तलाफ नहीं है, टोपी के बगैर नमाज हो जाती है, लेकिन टोपी पहनने वाला ना पहनने वाले से अफजल है। दुनिया में तालीम लेते हो तो 33% नंबर लेके बच्चा आ जाए तो क्या करते हो, है तो वो पास, आप उसे 100-100 बातें सुनाएंगे, आप कहेंगे देख तेरे 92% 95% क्यों नहीं आए, तेरा मेडिकल का मेरिट बनता। तो दीन में भी हमें बेस्ट, सबसे बेहतर की तरफ आगे पलटना चाहिए, इसलिए टोपी, कपड़ा, इमामा, पगड़ी ये जरूर इख्तियार किया करें, ये भी लिबास का हिस्सा है। इसी तरह मेरे मोहतरम भाइयों, कुफार की मुशाबत बिल्कुल हमने नहीं करनी। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबको समझने की और मसनून लिबास इख्तियार करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد لباس کے اندر بال بالوں کا رنگ بالوں کو رنگ کرنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پسند فرمایا बालों को रंग करना अल्लाह के नबी ने पसंद फरमाया। जब मक्का फतह हुआ ना तो हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अनु के वालिद मोहतरम सैयदना अबू कहाफा रजी अल्लाह अनु उस वक्त मुसलमान हुए, बड़ी उम्र थी उनकी, बाल बिखरे हुए थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया, फरमाया इनके बालों को रंगो पर खबरदार स्याह रंग ना करना। मर्द के लिए, औरत के लिए काला रंग इस्तेमाल करना जायज नहीं है, स्याह रंग इस्तेमाल ना करना, क्योंकि कयामत के करीब ऐसे लोग पैदा होंगे जो अपने बालों पर स्याह रंग करेंगे, इनके दिल भी कबूतर के दिल की तरह स्याह होंगे और इस जन्नत की खुशबू भी ना पाएंगे। और एक और मेडिकल की बात बताता हूं, दुनिया में शायद 1% इंसान, मर्द औरत भी वो नहीं है जिनके बाल काले हों। ये जो हमें काले बाल नजर आते हैं ना, ये काले नहीं होते, ये ब्राउन होते हैं, डार्क ब्राउन होते हैं, ठीक है जी, और इसी तरह लाइट ब्राउन, मीडियम ब्राउन, ज्यादा ये रंग है, प्योर जेट ब्लैक जो कलर है ये बहुत कम लोगों का होगा। इसलिए जब आप रंग लगाएं तो मेहंदी है, मेहंदी को इस्तेमाल करें, मेहंदी इस्तेमाल नहीं करना चाहते उसके अंदर वस्मा, वस्मा एक बूटी है वो मिला लें, वो डार्क ब्राउन बन जाएगी, वो भी नहीं लगाना चाहते। जो रंग अवेलेबल हैं, दस्तयाब है मार्केट में, इनमें बिजन है और रंग है, वो इस्तेमाल करें, लेकिन इनमें कोशिश करें कि लाइट ब्राउन, मीडियम ब्राउन, नेचुरल ब्राउन, ये सबसे बेहतर, मैंने जो रंग बेहतर पाया है वो है नेचुरल ब्राउन।
आपको बिजन पाउडर मिलता है, एक तो उसमें अमोनिया नहीं होता, अमोनिया जो है ये एलर्जी करता है, बालों को रैश कर देता है, ये सही चीज नहीं है। तो आप वो पाउडर वाला रंग ले, जापानी बना हुआ है, उसके उसमें मिलता है रिच नेचुरल ब्राउन, ये कलर इस्तेमाल करें। आमतौर पर वाकई मॉल मुख्तलिफ जगहों पर पड़ा है, तो मेरे भाइयों उसको पानी में मिलाकर आप लगाएं। बालों को रंगना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया है, और बालों को रंगने वाला ना रंगने वालों से अफजल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में सैयदना अनस रजी अल्लाह तआला ने बयान फरमाते हैं कि मैंने देखा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये छोटी दाढ़ी होती है ना, इसे उनफका कहते हैं, दाढ़ी बच्चा, फरमाए छोटी दाढ़ी के अंदर 5-6 बाल मैंने देखे कि जो सफेद थे, लेकिन प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन 6 बालों पर भी मेहंदी लगाई हुई थी। तो बालों को रंगना चाहिए, इससे बंदा एक तो बूढ़ा नहीं लगता, दूसरा मेरे भाइयों देखो बंदे को अपने आप को हेल्दी रखना अपनी बीवी के लिए अपने घर वालों के लिए ये जरूरी है। तो इसलिए अपने बालों को रंगना ये अफजल अमल है। कोई अगर बालों को नहीं रंगता तो ये गैर अफजल अमल है, ये याद रख लें, हराम नहीं है, गैर अफजल अमल है। तो आप जितने भी बुजुर्ग हजरात हैं उन्हें चाहिए कि अल्लाह के नबी की सुन्नत पर अमल करें, थोड़ी जी आंड कर लिया करो और मेहंदी लाया करो। लगाएंगे जी इंशाल्लाह, मेहंदी लगाया करें इंशाल्लाह, इसके बड़े फायदे हैं, इसके बड़े फायदे हैं, इसके मेडिकल के भी बड़े फायदे हैं मेहंदी लगाने के, ठीक है जी इंशाल्लाह ताला। और इसी तरह जूता इस्तेमाल करना यह भी लिबास में शामिल है, ऐसे जूते इस्तेमाल करना जो काफरों की मुशाबत है, उनसे बचना चाहिए। यह ऊंची एड़ी वाला जूता खवातीन पहनती है ना मेरे भाइयों, यह मेडिकली इतना खतरनाक है कि आप तसव्वुर नहीं कर सकते। जो खवातीन लगातार ये चीजें इस्तेमाल करती हैं उनके अंदर कमर के दर्द, शैटिका पेन और नर्व डैमेज सबसे ज्यादा होता है, दिमागी तौर पर डिप्रेशन का वो शिकार होती है, क्योंकि इस तरह जब आप जाते हैं कुछ खास नर्व्स आपकी ऐसी हैं जो दब जाती हैं। सीधा प्लेन जूता पहना करें, कद छोटा अल्लाह ने बनाया ना भाई, कद कौन बनाने वाला है, अल्लाह। अगर तेरा छोटा कद है तो तू उसे बड़ा क्यों करना चाहती है? एक तो यह है कोई कैल्शियम की कमी हो, कोई विटामिन डी की कमी है, आपको दवाई खा के कद लंबा हो जाए, नो प्रॉब्लम, कोई हर्ज नहीं। लेकिन ये एड़ियां पहन पहन कर ये कोई अच्छे लिबास नहीं है, इनके नुकसान हैं, नुकसान से बचना चाहिए। ला दरारा वला दिरारा, नुकसान नहीं करना ना अपना ना किसी का। इसी तरह जूता जब भी पहनना है पहले सज्जा, पहले दायां जूता पहनना है, जब उतारना है तो बायां उतारना है। हमारे आपने देखा है बंदे खड़े खड़े कोई होश नहीं, जुराब कौन सी पहले आ रही है कौन सी बाद में जा रही है, नहीं, जो भी जुराब पहननी है, दस्ताना पहनना है, जूता पहनना है, पहले कौन सा पहनना है भाई, दायां, उतारना कौन सा है, बायां। तरीका इस्लाम ने सिखाया, आप कमीज पहन रहे हैं देखें कमीज तो पहननी है, पहले दायां बाजू पहने, शलवार का पहले दायां टांग पहने, तो आपको क्या होगा, सुन्नत पर अमल करने का सवाब भी मिल जाएगा। ये छोटी छोटी चीजें हैं जो हमने सीखनी है। इसी तरह जूते जो हैं उनको कोशिश किया करें कि नजासत वगैरह इन्हें लग जाती है, घरों में इनकी एक अलग जगह बना दें ताकि जहां आपने नमाज पढ़नी है वहां पर ये जूते ना आया करें। इसी तरह मेरे भाइयों ईदैन का लिबास है, ईद के ऊपर लिबास पहनना, नया लिबास पहनना ये सुन्नत है। इसी तरह जुमातुल मुबारक के दिन साफ सुथरा लिबास पहनना सुन्नत है। जुमातुल मुबारक के दिन, ईद के दिन, खुशी के दिन, शादी के दिन खुशबू का इस्तेमाल करना यह सुन्नत है। बदबू से बचना यह सुन्नत है। अपने आप को तहारत पाकीजगी के अंदर रखकर साफ सुथरा लिबास पहनना ताकि फरिश्ते भी परेशानी का शिकार ना हो, और साथ खड़ा हुआ भाई बहन जो आपके साथ खड़े हैं वो परेशानी का शिकार ना हो कि आपके जिस्म से बदबू के बबूके उठ रहे हैं और वो बंदा नमाज में परेशान हो रहा है ना। जब आपने मस्जिद में आना है साफ सुथरे होकर। मेरे भाइयों हमारे यहां एक गलती होती है, मैं तवज्जो मबजूल कराता हूं, हमारे यहां जो लोग मेहनत काश है ना, मजदूरी करने वाले, मेहनत करने वाले, उमूमी तौर पर क्योंकि पसीना आता है, कपड़े गंदे होते हैं, ये बहुत बड़ा अफजल अमल है, उनकी बड़ी नेकी है कि वो इतनी मेहनत कर रहे हैं, हलाल रिजक कमा रहे हैं, नो प्रॉब्लम, बड़ा अच्छा काम है। लेकिन जब वो मस्जिद में आए तो उन्हें कोशिश करनी चाहिए कि साफ सुथरे होकर आए, साफ सुथरे होकर आए। इसी तरह एक गंदे लिबास के साथ मस्जिद में आकर ये मस्जिद के तकद्दस की पामाली होती है। मैंने देखा है कई दुनिया के मुसलमान ममालिक हैं मेरे भाइयों, हमारे यहां असल में ना नमाज की अहमियत नहीं है ना। एक दफा एक एयरपोर्ट के ऊपर थे हम, तो वहां चैपल बने होते हैं, चैपल से मुराद यह उन्होंने ना एक जगह मुख्तस किया मुख्तलिफ एयरपोर्ट्स के ऊपर, जहां पर चर्च, मंदिर, मुख्तलिफ इबादतगाहें बनाई हैं ताकि हर मजहब के लोग अपनी इबादत, वहां मस्जिद भी बनी हुई थी। तो मैं मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए गया तो मैंने देखा कि मुख्तलिफ कौमियतों के मुसलमान वहां पर मौजूद हैं। ये गालिबन गैटविक एयरपोर्ट था इंग्लैंड का, तो वहां पर देखा कि मुख्तलिफ कौमियतों के
मलेशियन है, चाइनीज है, गोरे हैं, मुख्तलिफ मुल्कों के मुसलमान मौजूद हैं। लेकिन एक बात जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं वो क्या है कि वहां कई मुसलमानों को मैंने देखा जो जॉब्स करते थे एयरपोर्ट पर, यानी किसी काम कर रहे हैं, सफाई कर रहे हैं, कोई खाने बनाने का काम कर रहे हैं जिसमें उनके कपड़े खराब होते हैं। मैंने देखा कि उन लोगों ने क्या किया, वो लोग जब वुजू करके वॉशरूम में गए, उन्होंने वॉशरूम में जाकर एक छोटा पजामा और एक जुब्बा रखा हुआ है अपने बैग के अंदर, उन्होंने अपने काम वाले कपड़े, एक मिनट लगता है, काम वाले कपड़े उन्होंने उस बैग में डाले हैं, नया वो जुब्बा निकाल के अपने और पजामा निकाल के खुशबू लगाकर वो मस्जिद में नमाज 10 मिनट के लिए आए हैं। हमारे अहमियत ही कोई नहीं, बंदा घर से निकलता है सारे मंसूबे बनाकर निकलेगा, पर मेरे भाइयों क्या आपने आज तक यह मंसूबा बनाया है कि मैंने नमाज कहां पढ़नी है, हमने रुकना कहां है, मगरिब कहां होगी, इशा कहां होगी, नमाजें कहां हम पढ़ेंगे, कोई प्लानिंग हमारी शामिल होती है, फिर रस्ते में एक्सीडेंट हुआ, मर गए, हमारी नीयत क्या है? अपना बैग रखें साथ, गाड़ी अगर अल्लाह ने आपको दिया उस गाड़ी में साफ सुथरा लिबास हो, अगर तो वैसे ही आपका साफ सुथरा ठीक है, मेहनत कश के लिए थोड़ी सी ये जिद्दोजहद, अगर वो ये भी नहीं कर सकता, अगर वो ये भी नहीं कर सकता तो मेरे मोहतरम भाइयों फिर हमने ऐसी मिसालें नहीं सुनी कि एक सहाबी को गवर्नर बनाकर हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने भेजा और वो थोड़ा सा अपने दफ्तर में अपने जहां वो बैठते थे लेट हो जाते थे तो लोगों ने शिकायत की सैयदना उमर से, उन्होंने कहा जी मेरे पास एक ही लिबास है, मैं रोजाना वो लिबास धोता हूं, फिर उसे नचोड़ता हूं, फिर थोड़ा सा सुखाता हूं, फिर पहन कर आता हूं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बार सहाबी कहते हैं देखो हम जिनके उम्मती हैं वो कितने नजाफत पसंद थे, कितने सफाई पसंद थे। एक दफा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे भाइयों फजर की नमाज अदा करने के लिए आए तो सहाबी कहते हैं मैंने अल्लाह की कसम देखा कि प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कपड़े एक जगह से गीले हैं, आपने उन्हें धोकर निचोड़ा हुआ है, पानी के निशान नजर आ रहे, पानी का निशान दुनिया को नजर आ गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुरा नहीं मनाया लेकिन जो कुछ लगा हुआ था उसे साफ करके आए। तो क्या हमारा मजदूर ये नहीं कर सकता? तो इसलिए सफाई का भाई ख्याल रखें, कपड़ों की सफाई बड़ी अहम है। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें नजाफत, हमें अच्छा लिबास, सुन्नत वाला लिबास इख्तियार करने की तौफीक अता फरमाए ताकि हम हकीकी मानों में मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के उम्मती बन जाएं। अल्लाह ताला कहने वाले और सुनने वालों को अमल की तौफीक अता फरमाए। सुबहान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।